नमस्कार। पहली बारिश रस्सी पर लटके कपड़ों को धूप सुखा रही थी और हल्की हल्की हवा भी हमें खूब लुभा रही थी। गैया पीपल की छैया में घास चबा रही थी और झबरू कुत्ता आंखें बंद करके उसके पास लेटा हुआ था। राजमिस्त्री जी हौदी पर अर्थात पानी के कुंड पर गारा पोत रहे थे। मिट्टी या चूने को पानी में मिलाकर बनाया गया मसाला होता है गारा। उसके बाद उन्हें करना था छज्जा ठीक हमारा। अम्मा और दीदी साथ में राशन लेने गई थी और आते में उन्हें खुतरू मोची से जूते भी लेने थे। तभी अचानक आसमान पर काले बादल आए। तभी एकाएक आसमान पर काले बादल आए और अपने साथ भीगी हवा के झोंके लाए। सबसे पहले कुछ टिप टिप बूंदाबांदी शुरू हुई और फिर घनघोर बारिश शुरू हो गई। मंगलू धोबी बाहर झपका और चाची भागी अंदर। गाय उठकर खड़ी हो गई। झबरू दौड़ा भीतर और मंगलू धोबी बाहर की ओर लपका और चाची अंदर चली गई और गाय भी उठकर खड़ी हो गई और राजमिस्त्री ने गारे पर जल्दी से टाट ढक दी और हौदी पर औंधी कर दी टूटी फूटी खाट और हौदी के ऊपर औंधी कर दी उल्टी कर दी टूटी फूटी खाट। हो गई चौड़म चौड़ा सारे धूप में सूखे कपड़े। इधर उधर उड़ते फिरते थे मंगलू कैसे पकड़े। इधर उधर उड़ते फिरते थे मंगलू कैसे पकड़े। तो देखो बेटा, इस तरह से ये आपकी कविता है। इसके शब्दार्थ भी आपकी बुक में याद दे के रखे हुए हैं। घनघोर बहुत घना, टाट मोटा कपड़ा, औंधी उलट कर। झबरू ऊंचे सुर में भौंका, गाय लगी रंभाने। हौदी बेचारी कीचड़ से हो गई दाने दाने। अम्मा दीदी आई दौड़ती, सर पर रखे झोले और जल्दी जल्दी राशन के फिर सभी लिफाफे खोले। और झबरू ऊंचे सुर में भौंकने लगा और गाय जोर जोर से बोलने लगी, रंभाने लगी और हौदी भी कीचड़ से दाने दाने हो गई। और अम्मा और दीदी राशन लेकर जल्दी जल्दी घर पहुंची और उन्होंने सारे लिफाफे खोल दिए। सबने बारिश को कोसा, आंखें भी खूब दिखाई, पर हम नाचे बारिश में और मौजें ढेर मनाई। मैदानों में भागे दौड़े, मारी बहुत छलांगे, तब ही वापस घर आए जब थक गई दोनों टांगे। और हम बच्चे खूब बारिश में नाचे गाए और बहुत मज़े किए। हमने सबने बारिश को खूब कोसा, लेकिन हमने क्या किए, बहुत मज़े, हम बच्चों ने बहुत मज़े किए। मैदानों में भागे दौड़े और खूब छलांगे लगाई और हम तभी घर वापस आए जब हमारी दोनों टांगें थक गई। तो इस तरह से बच्चों आपकी ये कविता है पहली बारिश। और पहली बारिश में बच्चों ने सबसे ज़्यादा आनंद लिया और बाकी सारा हाल कविता में आपको सुनाया गया है। तो इस तरह से आपकी कविता है पहली बारिश और इसके कवि हैं श्री सफदर हाशमी जी। इन्होंने बड़ी मज़ेदार कविता बच्चों के लिए लिखी है। तो इस तरह से आपकी कविता है और इस कविता के बच्चे प्रश्न उत्तर मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगी। तब तक के लिए धन्यवाद।